Assalamu alaikum, dear students. I am Tahira, teaching you public nutrition and dietetics. And under this subject, the first chapter of your subject is the concept and scope of public nutrition. So under this chapter, you have to study the how can you assess the nutritional status by direct method and by indirect method. So first of all, we should go through what is nutrition, what is health, and what is public nutrition. Dear students, as you already know that the nutrition, it is a science of food and it is relationship to health. It means that this nutrition, under this subject, you have to study about the food, its nutrients, how it is metabolized inside in the body, how it absorbs, how it is related with the health. And what are its functions which for our body. And this nutrition, it is not a discipline to be studied, but it is a problem to be solved. So, जो ये nutrition है, ये एक discipline है. It is not a discipline. ये कोई ऐसा discipline नहीं है जो हमें सिर्फ study करना है. But ये एक problem है. We have to solve that problem. And in order to solve that problem, you require multidisciplinary cooperation. It means you cannot solve the nutrition problem individual. You can solve the nutritional problem with cooperation. You have to study different subjects. As you know that the nutrition, it is related with the biochemistry, it is related with the microbiology, it is related with the physics, it is related with the chemistry. Isn't it? So that is why when you have to solve the nutritional problem, you require multidisciplinary cooperation. Then only you can solve the nutritional problem in a better way. Hope you got my point, isn't it? Now the next is the what is health. Dear students, you already know that what is health, and the WHO gives the accurate or proper definition of the health. It is a state of complete physical, mental, social, and spiritual well-being, and not merely an absence of disease or infirmity. It means that the healthy, we can say the person is a healthy when he is fit in all domains of your life. As you know that the individual has four domains, isn't physical? It means physical development, physically fit, mental development, social development, and spiritual development. These are our four domains of our life. And when the individual or the person is well in all these four domains, then you can label them the person is healthy. Isn't it? It means ki jab ek individual physically fit hoga, mentally he is not fit, he is unfit. Then you can't label that individual as healthy. When he is healthy in all four domains and there is not merely an absence of disease, then you can say that the person is healthy. It means the individual is physically well, mentally he is well fit, social development, and so he is socialized, and he is spiritually well being. Then only you can label the person is हेल्दी. आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि एक इंडिविजुअल वो फिजिकली, फॉर एग्जांपल, वो फिजिकली फिट है, उसमें कोई डिजीज प्रेजेंट नहीं है, उसमें कोई मेडिकल हिस्ट्री प्रेजेंट नहीं है, बट मेंटल जो डेवलपमेंट है या उसका जो ब्रेन है वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाता है. उसमें कुछ या मेंटल रिटार्डेशन है या उसमें प्रॉपर रीजनिंग, मेमोरी प्रॉपर नहीं है, उसका फंक्शन नहीं कर रहा है. बट फिजिकली वो वेल है, सोशली वो वेल है, उसकी सोशल डेवलपमेंट अच्छी है, वो सोशलाइजर बहुत अच्छा है, उसने सोशलाइजेशन बहुत अच्छे से फॉर्म की है, और स्पिरिचुअली वो बहुत ही अच्छा है. बट मेंटली देयर इज समथिंग प्रॉब्लम इन द मेंटल डेवलपमेंट. एट दैट टाइम यू कांट लेबल दैट इंडिविजुअल दैट ही इज हेल्दी. सो यू कैन लेबल द पर्सन एज हेल्दी ओनली वेन ही इज वेल इन ऑल डोमेन्स ऑफ हिज लाइफ. होप यू गॉट माई पॉइंट. Now, what is public nutrition? What is public nutrition?
Now, what is public nutrition or you can say community health nutrition? First, आपने पढ़ा nutrition क्या होता है. After that, you got through what's health. Now, what is public nutrition? It means this public nutrition, आपको नाम से ही पता चलता है that it is related with the, it is concerned or related with the community or improving the nutrition in population. Poor and industrialized countries. It means the public nutrition, it is related with the nutrition of the community, or the public nutrition is related with improving the nutritional problems in population. That population is from both from poor and industrialized countries. जो public nutritionist होती है वो एज ए पब्लिक में जाती है, कम्युनिटी में जाती है, वहाँ वो एनालाइज करती है न्यूट्रिशन प्रॉब्लम्स को. देन ऑन द बेसिस ऑफ द प्रॉब्लम वो सॉल्व करती है हाउ टू कम्बैट फ्रॉम दैट न्यूट्रिशन प्रॉब्लम बाय एजुकेटिंग दैम अवेयरनेस रिगार्डिंग अवेयरिंग द पॉपुलेशन अबाउट द न्यूट्रिशन. हाउ कैन दे इम्प्रूव देयर होम गार्डन्स, हाउ कैन दे इम्प्रूव देयर हेल्थ बाई टेकिंग द प्रॉपर न्यूट्रिशन. So this is public nutrition. It means this subject, it is related with the nutrition of the community or the population. It means you, how can you solve, how can you overcome the problems, especially that are related with the nutrition of the community and the population. Isn't it? Now, this public nutritionist, she's or he is related, she has to take care of these factors when she is taking her job in the population or the community. First one is the diet and health. Second is the social and cultural factors. Next is the behavioral factors. And the last one is the economic and political factors. As you, dear students, as you already know, that our diet and our food, it is affected by all these factors, and no two individuals have the same diet, isn't it? As you know that as per the socio-economic conditions, as per the likes, as per the dietary habits, as per the social and cultural factors, our diet may vary. जैसे आपका diet और हमारा diet जो है वो vary करता है. बिकॉज हमारी लाइक्स और डिसलाइक्स है, हमारी डाइटरी हैबिट जो हमने अडॉप्ट किए फ्रॉम द अर्ली पीरियड ऑफ द लाइफ, एंड बिहेवियरल फैक्टर्स, सोशल फैक्टर्स. एज यू नो जो सोशल नॉर्म्स है, कल्चरल नॉर्म्स है, एज पर देयर जो नॉर्म्स है, सोशल और कल्चरल नॉर्म्स, हमें डाइट वेरी करता है. जैसे हमें कहीं पे कल्चर है या सोशल नॉर्म्स है कि आपको ये डाइट ड्यूरिंग दिस हेल्थ कंडीशन आपको ये डाइट नहीं खाना है. जैसे यहाँ पे कॉमन मिथ है कि दैट व्हेन यू आर सफरिंग फ्रॉम द कॉमन कोल्ड यू आर नॉट टेकिंग द विटामिन सी रिच फूड्स लाइक टोमेटो और सिट्रस फूड्स. सो ये हमारा सोशल फैक्टर है जो हमारे डाइट को, डाइटरी हैबिट को इफेक्ट करता है. So, जो पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट होती है, when she has to take the step to solve the problems of the public, जब वो पब्लिक में जाती है या कम्युनिटी में जाती है, in order to combat the nutritional problems, she has to take care of these factors. को माइंड में रखना है कि इनका डाइट एंड हेल्थ कैसा था, कहीं हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं है, इसमें कोई हेल्थ हिस्ट्री तो नहीं है. जैसे पास्ट हिस्ट्री आज सबके पास होती है हेल्थ हिस्ट्री, लाइक डायबिटीज, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज, हाइपरटेंशन एंड अदर प्रॉब्लम्स, या सोशल एंड कल्चरल फैक्टर्स कहीं पे ये फॉलो तो नहीं करते हैं जिसकी वजह से इनको ये न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम हो गई. Isn't it? Behavioral factors and economic and political factors. So all these four factors are very important for public nutritionist. Hope you got my point. Then only public nutritionist can solve the problem of the community. Isn't it? It means जो public nutritionist होती है, first आपने देखा कि public nutrition क्या होता है. So public nutrition होता है जो nutrition आप population के साथ link है, जहाँ पे आप community या population की nutritional problems को solve करते हैं. So एक जो न्यूट्रिशनिस्ट होती है, ये ऐसी वर्कर है, न्यूट्रिशनिस्ट है जो पब्लिक में जाती है, वहाँ पे देखती है, एनालाइज करती है न्यूट्रिशन प्रॉब्लम्स को,
then she has to combat that nutrition problem by applying some factors, by applying some solutions. So when she is, जब उसको when she is means when she has to take the action on solving that nutrition problem, she has to take care of all these factors, then only she can solve the problem in a better way. Hope dear students you got my point. Now what is the scope of public nutrition? As you know that everything has scope. चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट के बारे में लाइक थेरापेटिक न्यूट्रिशन, फूड साइंस एंड न्यूट्रिशन, फूड माइक्रोबायोलॉजी, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी, हर एक का अपना अपना स्कोप है. व्हाई वी हैव टू स्टडी ऑल दीज सब्जेक्ट? सो वी हैव टू स्टडी ऑल दीज सब्जेक्ट्स बिकॉज देयर इज सम स्कोप, इज इट इट? सेम इज द केस विद द पब्लिक न्यूट्रिशन. फॉर अगर आप पब्लिक न्यूट्रिशन पढ़ते तो आगे जाके आपको क्या स्कोप है in future, what is the scope of this public nutrition? First scope is it aims to improve the nutritional status of the entire population, focused on identified vulnerable population. What is vulnerable population? Vulnerable population होती है जब आप community में जाते हैं, फिर आपने एक ग्रुप बनाया जहां पे आपने देखा कि इस ग्रुप में न्यूट्रिशन प्रॉब्लम है. सो इट मींस कि जब आपने एक ग्रुप बनाया सिर्फ उस ग्रुप में न्यूट्रिशन प्रॉब्लम है, सो दैट ग्रुप इज वल्नरेबल ग्रुप और वल्नरेबल पॉपुलेशन. फॉर एग्जांपल आप अपने एरिया में जाते हैं, अगर आपने अपने एरिया में कोई न्यूट्रिशन प्रॉब्लम देखी, सो आप उस एरिया को कहेंगे दैट इज वल्नरेबल ग्रुप और वल्नरेबल एरिया. सो जो वल्नरेबल एरिया है, पब्लिक न्यूट्रिशन का स्कोप है कि वहां पे उसको फिर उस वल्नरेबल पॉपुलेशन में जो न्यूट्रिशनल स्टेटस को एनालाइज करना है, फिर उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है. नेक्स्ट, प्रिवेंशन ऑफ द डिजीज. फॉर एग्जांपल इन योर एरिया यू आइडेंटिफाई दैट देयर इज द न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम दैट इज एनीमिया. सो फर्स्ट यू एनालाइज दैट द एनीमिया इज मोर प्रेवेलेंट इन आवर एरिया. देन व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप? नेक्स्ट स्टेप्स क्या है? You have to solve that problem. It means कि when you analyze, जब आपने analyze किया कि हमारे area में anemia present है, so next step आपका रहेगा कि मुझे इस anemia को खत्म करना है. How can you overcome from this problem? So prevention of the आप prevent करोगे इस disease को. It means कि आप या तो आप उनको बोलोगे, आप nutritional education उनको दोगे, education दोगे कि आप ऐसे ऐसे nutrition foods खाओ जिसमें iron है, iron rich foods के बारे में उनको knowledge दोगे, aware करोगे. उनको कहोगे अपने home gardens में you have to grow iron rich foods. Is it it? आप उनको कहोगे कि अगर आप आयरन रिच फूड्स है, आप ऐसे ऐसे अपने डे मेन्यू में आप इसको इंक्लूड कर सकते हैं. सो आप ऐसे ही इस डिजीज को प्रिवेंट करेंगे. प्रमोट्स हेल्थ, उनकी हेल्थ को आप एनहांस करेंगे. मीन्स कि अगर वो हेल्दी अनफिट है, सो आपको उसका प्रमोट करना, ये पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट का रोल है. इम्यूनाइजेशन, इट मीन्स जो न्यूट्रिशनिस्ट पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट हो, उसको देखना है कि उस पब्लिक में या उस कम्युनिटी में क्या वो इम्यूनाइज्ड हो जाते हैं कि नहीं, वेदर दे गेट इम्यूनाइज्ड और नॉट, तो उसको इम्यूनाइजेशन प्रिस्क्राइब करना है. एनवायरमेंटल हाइजीन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मेंटेनिंग द हेल्थ. पॉवर्टी एलिवेशन, इट मीन्स यू हैव टू इम्प्रूव योर पॉवर्टी बाय प्रोवाइडिंग दैट यू हैव टू एनहांस योर होम गार्डन्स. एम्पावरमेंट, फॉर एग्जाम्पल आपने कहीं पे जब जो पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट होती है, जब भी किसी एरिया में जाती है, वहाँ पे देखती है कि यहाँ पे ज़्यादा गरीब लोग हैं, इनके पास इनकम इतनी नहीं है, सो ये इनको अवेयरनेस देती है कि आप ऐसे छोटा सा एरिया है, आप इसमें होम गार्डनिंग कर सकते हो, ऐसे ऐसे फूड्स को लगा सकते हो, ऐसे ऐसे सीड्स को आप ग्रो कर सकते हो, फिर आप उनको परचेज कर सकते हो, आपको पैसे मिल जाएंगे और उसमें जो है बहुत सारे वर्कर्स यूज हो सकते हैं, जिसकी वजह से एम्पावरमेंट इम्प्रूव हो जाएगी. Isn't it?
एंड दिस पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट ये कहाँ पे काम कर सकती है? एग्रीकल्चर फील्ड में, एजुकेशन में, न्यूट्रिशन एजुकेशन, हेल्थ एंड कम्युनिटी। इट मींस कि एग्रीकल्चर जो फील्ड है ये एग्रीकल्चर में जा सकती है, उनको नॉलेज दे सकती है, आप कौन कौन से फील्ड्स, कौन कौन से क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हैं जिसकी वजह से आपके एरिया में न्यूट्रिशन प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। एजुकेशन, बिकॉज अवेयरनेस इज मोर इम्पॉर्टेंट, एंड यू नो दैट इन अवर एरिया न्यूट्रिशन एजुकेशन इज वेरी लैकिंग। दैट इज वाई वी हैव टू अवेयर द स्टूडेंट्स और वी हैव टू अवेयर द पॉपुलेशन रिगार्डिंग द न्यूट्रिशन एजुकेशन। इट इज द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट। ठीक है, ये पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट जो होती है, जब वो पब्लिक में काम करती है, इट मींस कि जो न्यूट्रिशनिस्ट होती है, एक तो होती है जो हॉस्पिटल में काम करती है, वहां पे उसको सिर्फ पेशेंट के साथ डील करना है, उनको एनालाइज करना है, देखना है कि इसमें क्या हेल्थ प्रॉब्लम है, देन शी हैज प्रिस्क्राइब द डाइट चार्ट, को न्यूट्रिशन काउंसिल करती है। बट द पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट होती है, शी इज डीलिंग विद द पब्लिक हेयर, उसको सिर्फ पब्लिक के साथ डील करना है, कम्युनिटी के साथ डील करना है। होप यू गॉट माय पॉइंट। इट मींस कि जो पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट होती है वो पब्लिक में, कम्युनिटी में जाती है, वहां पे देखती है कि कम्युनिटी में कौन सी न्यूट्रिशन प्रॉब्लम है, उसको मैं कैसे एनहांस करूँ, उनको एजुकेट करती है, अवेयरनेस करती है, न्यूट्रिशन एजुकेशन देती है, उनका हेल्थ मेंटेन करती है, उनकी हेल्थ को मेंटेन रखती है, उनको अवेयरनेस देती है कैसे आप अपने आप को हेल्दी रख सकेंगे। कम्युनिटी जो है वहां पे भी न्यूट्रिशनिस्ट काम करती है। इट मीन्स कि ये दीज आर फाइव फैक्टर्स और दीज आर फाइव फील्ड्स वेयर पब्लिक न्यूट्रिशनिस्ट कैन वर्क। होप यू गॉट माई पॉइंट एंड होप यू अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज द स्कोप ऑफ पब्लिक न्यूट्रिशन, व्हाट इज पब्लिक न्यूट्रिशन। होप डियर स्टूडेंट्स यू गॉट माई पॉइंट एंड यू अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज पब्लिक न्यूट्रिशन, व्हाट इज पब्लिक न्यूट्रिशन, व्हाट इज